ਪੱਟੀ ਖਬਰ ਤੋਂ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ ਆਇਮ ਖਬਰ ਹੈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਦੱਸੇ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਦਫਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਇਰਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ ਦੋ ਨਕਾਬਪੋਸ਼ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋ ਕੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਇਸਨ फिरौती मंगण का यह सारा मामला जोड़ा है वह दसया जा रहा है और हमले के दौरान जानी नुकसान तो हालांकि बचा रहा है फिरौती देमकी जी है मिल चुकी है तो इमीग्रेष्न सेंटर है जिथे कि फायरिंग हुई है और मोटरसाइकिल से सवार होकर यह बदमाश आए हैं दो नकाब पोश आए हैं और उन्होंने वालों जिस तरीके पहले तरीके अं कह सकते हैं लगातार जी तस्वीर सामने आ उस तरीके ही दो नकाब पोशा ने इतने आके गोलियां चलाईया ने और गोलिया के निशान भी नजर आ रहे हैं मोटरसाइकिल से सवार होकर आए सन कलोती मंगन का सारा मामला है हालांकि जानी नुकसान तो बचा है तो स्वाभाविक तौर पर दहशत फैलाने की कोशिश की गई है खबर लुधियाना तो है जिथे बेखौफ बदमाश बदमाशा रोडमाशा ने हमला किया है शख्स के बदमाशों मुलम ने हथियार हथियार हमला भी किया है तस्वीर सामने आईया ने टिबा रोड दस्वीर ने किस तरीके बेखौफ बदमाश जो हमला करते हुए नजर आ रहे हैं हालांकि अः देखा जा सकता है कि किस तरीके दो बाइक सवार ने दो बाइक बइक सवार होके ने बदमाश आए ने और दो और इन्होंने आके शरेआमी बइक खोन की कोशिश की गई है तेज तरह हथियार इन्हों को इन्होंने हमला भी किया है हालांकि बहुत एक दो वाहन जो तस्वीर से नजर भी आ रहे हैं लंघ रहे हैं पर किसी के वालों हिम्मत नहीं की गई कि इन्हों बचाया जा सके शख्स की मदद की जाए मैं मैं जब जा रहा था घर अपना घर से अपना भाभी को के लिए ट्रिप्बर और गुलाई बात उसी वक्त मैं जा रहा था कुत्ता ने गेज में तेज चला रहा था कुत्ता भी जो हमला कर रहा था फिर मैं गाड़ी सलो करने लगा उसके बाद फिर ट्रिबर को जैसे घूमा मैं सोचा मैं नज़दीक आ गया हूँ तो मैं गाड़ी में थोड़ा सलो करने लगा उसके बाद पीछे से एक गाड़ी आया गाड़ी गाड़ी आया गाड़ी पे जो बंदा था ना वो मैं गाड़ी चक्के पे लात मार दिया गाड़ी गिरा दिया कि टोटल कितने नौजवान थे उ, उ, उस टाइम में तो छे थे अच्छा जी। दो गाड़ी थी उसके बाद जब गाड़ी गिराया था उस, उसमें से दो गाड़ी थी